Hello students of class 5th. Today we will discuss about protector. In this video, I will tell you that how to use protector and how to measure different angles with the help of a protector. So first of all, students, here is a protector, and in this protector you are seeing that it is the center of the baseline. This is the baseline and this is the center of the baseline. Here are two scales. One is scale 2 and other one is scale 1. So scale 1 is on the left hand side and scale 2 is on the right hand side, and both the scales measure angles from 0 to 180 degrees. So in this video you are seeing a protector, and these are the angles you are seeing on the scale 2, and these angles are starting from 0 degree and end at 180 degrees. Now this is a scale 1, and from the left hand side this scale is starting and it is a 0 degree mark and it is going to 180 degree mark on the right hand side. So this is the protector. So now we will discuss about how to use a protector. You will find this instrument in your instrument box. आप क्या करते हैं students, आप ये जो instrument है जिसको हम बोलते हैं protector, ये आपके इंस्ट्रूमेंट बॉक्स यानी कि जो आपका ज्योमेट्री बॉक्स है उसके अंदर आपको रखा हुआ मिलता है. इट इज़ कॉल्ड अ प्रोटेक्टर. इसको आप क्या बोलते हैं, प्रोटेक्टर बोलते हैं. ए प्रोटेक्टर कैन बी यूज टू ड्रॉ एन एंगल ऑफ अ गिवन मेजरमेंट. जो एक प्रोटेक्टर है उसका यूज़ क्या है, व्हाट इज़ द यूज़ ऑफ प्रोटेक्टर. सो द यूज़ ऑफ द प्रोटेक्टर इज़ टू मेज़र different angles, or you can say that to draw an angle of a given measurement. With the help of protector you draw different types of angles, such as acute angles, obtuse angles, right angles, etc. So it can also be used to measure an angle. जो इसका उपयोग है वो हम एंगल को मेजर करने में करते हैं. There are two scales marked on a protector. Both measure angles from 0 degree to 180 degree. One start from the right and other from the left. So in this figure you are seeing a protector and you are seeing that both the scales are here, and in this video I am giving you information regarding the different scales of the protector. So here is scale 2 and this scale is starting from the right hand side, and this is scale 1 and it is starting from the left hand side. So choose the scale, you have to choose the scale
that has its 0 degree mark. So here you are seeing this is the 0 degree mark on the arm aligned with the baseline. This is the arm and this is the baseline also of this protector, and here is your 0 degree mark. So now we will discuss how to measure an angle YOX. एक एंगल मैं अभी आपको मेज़र करना बताऊंगा कि प्रोटेक्टर से हम आप जो एक कोई भी एंगल है, जैसे एंगल आपको दिया है वाई ओ एक्स, तो आप उसको किस तरीके से मेज़र करते हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस सम ऑफ द स्टेप्स टू मेज़र एन एंगल वाई ओ एक्स, एंड देन आई विल डेमोन्स्ट्रेट यू इन दिस वीडियो दैट हाउ टू मेज़र एन एंगल विद द हेल्प ऑफ ए प्रोटेक्टर. सो फर्स्ट पॉइंट इज वी प्लेस द बेस लाइन ए बी ऑफ अ प्रोटेक्टर ओवर द आर्म ओ एक्स ऑफ द एंगल वाई ओ एक्स. सो this is the baseline of the protector, this is the baseline of the protector, and this baseline denotes AB, and OX is the arm. And now we will discuss that how to measure an angle YOX. कि जो YOX एंगल है वो कितना होगा, ये अब हम एक प्रोटेक्टर के माध्यम से देखेंगे. तो दूसरा स्टेप है द सेंटर सी ऑफ द प्रोटेक्टर मस्ट लाई ऑन द वर्टेक्स ओ. जो सेंटर है, दिस इज द सेंटर ऑफ द प्रोटेक्टर एंड इट इज डिनोटेड एज ओ. So this must lie on the vertex O. Then we note the mark through which the other arm YO passes. अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, उसके बाद हम नोट करेंगे और उस मार्क को हम नोट करेंगे जो आपकी दूसरी आर्म होगी Y और O. मैंने उसको नाम दिया है दूसरी आर्म को. So it passes through 60 degree. So angle YOX is equal to 60 degree. तो अब मैं आपको प्रोटेक्टर से ये दिखाऊंगा कि ये जो एंगल है ये 60 degree कैसे है और आप किस तरीके से प्रोटेक्टर को प्लेस करते हैं ऑन द बेस लाइन और वहाँ से आप एंगल मेज़र करते हैं. So students, please see this video carefully now because I have placed one protector on the baseline AB and this is the center O of a protector, and here is your angle on the scale 2. This is a scale 2 and on scale 2 this is, here is your angle 60 degree. So you are seeing that जो arm है YO, जो आपकी arm है वो इस line से pass होती हुई जा रही है. तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, एक point लगा देंगे जैसे मैंने यहाँ लगाया हुआ है और उस point को आप नाम क्या दे देंगे Y, and here is your center, और फिर आप इसको join कर देंगे तो आपका जो angle हो जाएगा वो कितना हो जाएगा 60 degree. एक नोट डाल लीजिए स्टूडेंट्स दैट राइट द मेज़रमेंट बिटवीन द आर्म्स क्लोज टू द वर्टेक्स. कि जैसे आपकी दो आर्म हैं किसी भी एंगल में, एक आर्म है आपकी ओ ए और दूसरी आर्म है आपकी ओ बी, तो आपको जो एंगल लिखना है, एंगल जो बनाना है वो आपको इन दोनों आर्म्स के बीच में बनाना है. सो उसका जो मेज़रमेंट है वो आपको इन दोनों आर्म्स के बीच में लिखना है, एंड
दिस मेजरमेंट इज से 60 डिग्री सपोज। ओके, तो इस तरीके से आप हमेशा एंगल्स को लिखेंगे। तो फिर आप इसका सिंबल बना करके लिख सकते हैं कि एंगल BOA, एंगल BOA का जो मेज़र है वो कितना है, 60 डिग्री। दिस इज़ द सिंबल ऑफ एंगल, ये हमने पहले वीडियोस में डिस्कस कर लिया है। तो अब हम डिस्कस करते हैं हाउ टू ड्रॉ एन एंगल ऑफ से 70 डिग्री, कि 70 डिग्री का जो एंगल है वो हम प्रोटेक्टर के माध्यम से कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं आपको जो स्टेप्स हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो पहला स्टेप है कि ड्रॉ अ रे OA। सबसे पहले आप OA नाम से, जैसे मैंने यहाँ बना रखी है, एक रे बना देंगे। उसके बाद आप क्या करेंगे, प्लेस द प्रोटेक्टर विद इट्स सेंटर ऑन O। अब मैंने जिस तरीके से यहाँ प्रोटेक्टर लिखा है, रखा हुआ है आपकी रे OA के ऊपर, बिल्कुल इसी तरीके से आपको प्रोटेक्टर को रखना है। एंड इट्स बेस लाइन ओवर OA, ये आपकी क्या है स्टूडेंट्स, बेस लाइन है AB। ओके, बेस लाइन हम डिस्कस कर चुके हैं पहले कि क्या होती है प्रोटेक्टर में। तो आपको प्रोटेक्टर उस के सेंटर से मैच होता हुआ रखना है। दूसरी चीज़, वो उस प्रोटेक्टर की जो बेस लाइन है उस पर होना चाहिए। अब मार्क अ पॉइंट बी एट 70 डिग्री मार्क। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्टूडेंट्स इस फिगर के अंदर, इस वीडियो के अंदर, कि ये आपका कौन सा मार्क है 70 डिग्री का। तो आपको स्केल 2 में देखना होगा। तो स्केल 2 में आप देख पा रहे हैं, जो कि लेफ्ट हैंड साइड से शुरू हो रहा है, 0 डिग्री से ये स्टार्ट हुआ है और आपको कहाँ जाना है, 70 डिग्री पे। तो 70 डिग्री के ऊपर यहाँ पर जो ये जो बिगर मार्क है वहाँ पर आपको एक डॉट लगाना है, और ये जो डॉट है ये इंडिकेट करेगा 70 डिग्री मार्क ऑन द राइट हैंड साइड। ये क्या है स्टूडेंट्स, ये आपकी, ये आपका 90 डिग्री है। तो 90 डिग्री के इधर जो भी एंगल्स होंगे वो सभी आपके राइट हैंड साइड में होंगे, और 90 डिग्री से जितने भी एंगल्स आप आगे जाते जाओगे वो सभी लेफ्ट हैंड साइड पे आएंगे। तो 70 डिग्री जो आपका एंगल है वो 90 डिग्री से राइट हैंड साइड पे आएगा। अब आपको क्या करना है, प्रोटेक्टर हटा देना है एंड जॉइन द पॉइंट्स ओ एंड बी विद द हेल्प ऑफ रूलर एंड पेंसिल। तो ये आप तो आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, कि जो प्रोटेक्टर है वो हटा देना है, जैसे मैंने हटा दिया है इस वीडियो में। और फिर आपको क्या रख देना है, यहाँ पर एक रूलर रख देना है जो कि सेंटीमीटर्स में मेज़र करता है। तो ये आपका सेंटीमीटर स्केल है, और आपको यहाँ से ये जो दो पॉइंट्स हैं ओ और बी, इन दोनों को जॉइन करना है। तो जो एंगल बी ओ है उसका जो मेज़र है वो कितना हो जाएगा, 70 डिग्री। तो इधर देखिए स्टूडेंट्स, जैसे कि ये आपका क्या है, एक सेंटीमीटर रूलर है, आपको उससे पॉइंट ओ और बी को जॉइन कर देना है, जैसे मैंने जॉइन किया है। तो ये आपका दूसरा आर्म आ जाएगा उस एंगल का, और क्या नाम दे देंगे आप उसे, ओ बी। तो इन दोनों के बीच में ओ बी, एक आर्म आपकी है ओ बी, दूसरी आर्म है आपकी ओ ए, इन दोनों के बीच में जो एंगल है वो कितना है, 70 डिग्री। तो एंगल BOA आपका कितना हो जाएगा,
70 डिग्री। इस तरीके से आप एंगल्स को प्रोटेक्टर से बनाएंगे। सो स्टूडेंट्स, आई थिंक आपको मेरा ये जो वीडियो है ये समझ में आ गया होगा। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय वीडियो। थैंक यू। एंड वन मोर इंस्ट्रक्शन टू यू ऑल दैट प्लीज़ रिस्पेक्ट योर एल्डर्स। एंड आप जब भी सुबह को उठें तो अपने जो माता पिता हैं उनके पैरों को छुएं और फिर अपने दिन की शुरुआत करें। तो इसी के साथ अब मैं इस वीडियो का एंड करता हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। गुड लक।